तो हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से आपका स्वागत है मैं इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है टेक फॉर। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रिंगटोन प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आप अगर आपके फ़ोन में अगर कॉल आता है तो रिंगटोन नहीं बजता है, आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है बिना स्किप किए। तो फ्रेंड, अगर आपके फ़ोन में सेटिंग से प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर से प्रॉब्लम है, तो ये प्रॉब्लम मैं आपको सॉल्व करके बताऊंगा। अगर आपके फ़ोन में स्पीकर ख़राब है या कोई और प्रॉब्लम है जो हार्डवेयर से है, तो उसके लिए आपको सर्विस सेंटर अपने फ़ोन को ले जाना पड़ेगा या किसी रिपेयरिंग शॉप पे आप दिखवा लें अपने फ़ोन को। तो यहाँ पे जो मैं बताने वाला हूँ, यहाँ सेटिंग से मैं आपको ठीक करके बताऊँगा। अगर सेटिंग से प्रॉब्लम होगी आपके फ़ोन में तो वो ठीक हो जाएगा। ऐसे में आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये देख लीजिए, साउंड एंड नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन होगा आपके सेटिंग में। तो यहाँ पे आपको उस पर जाना है। यहाँ पे मेरा जो फ़ोन है सैमसंग का है, तो इस तरह से इंटरफेस आ रहा है। आपके अपने फ़ोन में ढूंढ लेना है साउंड एंड नोटिफिकेशन। उसके बाद ये देख लीजिए, मेरे में ये सारे साउंड फुल है। तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि मेरा जो साउंड है ये फुल है कि नहीं। सबको फुल कर देना है आपको। फुल करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली नीचे जाना है और यहाँ पे एक देख लीजिए डू नॉट डिस्टर्ब का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर दोनों पे टिक होगा तो आपको क्या करना है, दोनों पे अनटिक कर देना है और ये दोनों जो है अनटिक होना चाहिए। यहाँ पे अगर डू नॉट डिस्टर्ब अगर आपके फ़ोन में ऑन है तब भी साउंड नहीं आएगा आपके फ़ोन में, तो ये देख लेना है आपको। उसके बाद अगर फिर भी नहीं आ रहा है साउंड तो आपको क्या करना है, यहाँ रीस्टोर कर देना है, अपने फ़ोन को रीसेट कर देना है। जितने भी सेटिंग है उसको रीसेट करना है। एक सेटिंग जो होता है जिसमें डाटा पूरा डिलीट हो जाता है आपके फ़ोन का, वो नहीं करना है, सिर्फ आपको सेटिंग को रीसेट कर देना है यहाँ पे। तो यहाँ पे एक सेटिंग रीसेट वाला ऑप्शन आता है, ये देख लीजिए, और एक फैक्ट्री रीसेट वाला ऑप्शन आता है। तो आपको यहाँ पे रीसेट, ये जो है सेटिंग, इस पर क्लिक करना है और जितने भी सेटिंग है ये रीसेट हो जाएगा दोबारा से आपको फ़ोन में। तो उसके बाद अगर नहीं हो रहा है तो आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कीजिए या रीबूट कर दीजिए। उसके बाद जो है आपके फ़ोन में साउंड आ जाएगा। फिर भी नहीं आ रहा है तो आप जाके रिपेयरिंग शॉप पे दिखा सकते हैं अपने फ़ोन को। तो आज की वीडियो में यही बताने वाला था कि रिंगटोन प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। तो आज के लिए बस इतना।